जय हिंद सभी भाई। कैसे हो आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं आर्मी टाइपिंग टेस्ट। कौन सी टाइपिंग हिंदी इंग्लिश में होगी, टाइपिंग स्पीड क्या रहने वाली है, बैक स्पेस दबाना है नहीं दबाना, पैराग्राफ पैसेज कहाँ से मिलेगा, कैपिटल में लिखना है या स्मॉल में लिखना है, कितनी प्रैक्टिस करनी है, क्या करना है, तो आज हम बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले क्या होता है इसमें, आपको टाइपिंग मिलेगी इंग्लिश में। हिंदी में आपको टाइपिंग नहीं मिलेगी, ना ही आपको हिंदी में टाइपिंग की प्रैक्टिस करना है। आर्मी क्लर्क के लिए है ये टाइपिंग होगी इसमें। तो इंग्लिश में आपकी टाइपिंग रहेगी। टाइपिंग स्पीड, तो हम टाइपिंग स्पीड है, तो टाइपिंग स्पीड में 30 W यानी कि वर्ड पर मिनट, 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। यानी स्पीड बता रहा हूँ। बैक स्पेस ऑन रहेगा। बैक स्पेस ऑन रहेगा, आप सुधार भी कर सकते हो उसमें। और जिसका ये पैसेज, जो ये पैसेज बताया जा रहा है कि जो पैसेज और पैराग्राफ स्क्रीन पर मिलेगा। यस भाई, बिल्कुल सही है। ये पैराग्राफ आपको स्क्रीन पर ही देखने को मिलेगा। या पैसेज होगी या पैराग्राफ होगा इंग्लिश में, वो स्क्रीन पे आपको दिखाई देगा। ठीक है, इस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा, भी आपको देखने को मिल जाएगा किस तरीके से होगा। कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, जैसा लिखा है नो चेंज, आप इसे चेंज नहीं कर सकते। अगर वहां पर स्मॉल है तो आप स्मॉल में भी लिखो, और कैपिटल लेटर में लिखा है तो आप कैपिटल में। और चिन्ह भी मिलेंगे आपको, ऐसे कॉमा करके कुछ भी मिल सकता है, क्वेश्चन मार्क। तो ये भी आपको करना पड़ेगा टाइप। अब बात आती है कि कैसे करें। हर दिन 20 से 15 मिनट, 20 से 15 मिनट की आप प्रैक्टिस करें। 20 से 15 मिनट की आप प्रैक्टिस करें तो हो जाएगा मेरे हिसाब से। 20 से 15 मिनट की जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये हो जाएगा। टाइपिंग स्पीड, एक ही ऑप्शन है प्रैक्टिस, जिस भाई ने डाला है। और आपको अगर बिल्कुल एग्जाम रूबरू देखना है, आपको स्क्रीन पे जो ये पैसेज मिलेगी, आपका यहाँ कीबोर्ड रहेगा। कीबोर्ड से जैसे ही आप बटन दबाओगे, अगर आपने ग्रीन लिखा है, आपका ग्रीन है तो सही है। रेड आता है स्क्रीन पे तो गलत हो गया है। येलो आता है तो इसका मतलब है आप नेक्स्ट जो टाइप करने वाले हो। टाइप नहीं आया समझ में तो मैं कंप्यूटर की स्क्रीन में ये सब दिखा दूंगा कि कैसे होना है। अच्छा, अब आपको वेबसाइट पे जाना है। ज्वाइन इंडियन आर्मी वेबसाइट पे जाओगे तो थ्री डॉट पे क्लिक करोगे साइड में, तो आपको वहाँ लिखा होगा सी एग्जाम प्रैक्टिस, एंड वहाँ पर लिखा होगा टाइपिंग। वहाँ पर लिखा होगा टाइपिंग प्रैक्टिस प्रैक्टिस। तो आपको वहाँ पे प्रैक्टिस पे क्लिक करना है, और साइन, वही सीधा सिस्टम होता है, क्लिक करते जाना और आपके सामने पैराग्राफ भी खुल जाएगा। और 10 10 मिनट का टाइम होगा। 10 मिनट में 2000 वर्ड होंगे। तो ये था बेटी इसका। बाकी सब आपको पता ही है कैसे क्या करना है। बाकी मिलता हूँ अगले वीडियो में। धन्यवाद।